आज सुबह जो है मैं आया और मैंने देखा मेरी फिंच कॉलोनी में जो है ये कंगनी ख़त्म हो गई और मैं वो पड़ी भी नहीं थी। अब इनके लिए कंगनी लेके आनी पड़ेगी। अभी तो सुबह का टाइम है तो ये कि दुकान बंद होगी, इसलिए अभी थोड़ी देर बाद जाके लेकर। तो अभी जो है मैंने फ़िलहाल इनको जो बजरी तोते हैं इनका जो है बाजरा डाल दिया। वो बारीक होता है बिल्कुल, मैं असल में बारीक बाजरा चलाता हूँ। वो खा रही हैं, वो देख रहे हैं आप लोग सुकून से वो खा रही हैं। और लूसन भी डाला है। लूसन तो जो है मैं अपने मुर्गों के लिए, खरगोश के लिए और चकोर के लिए लेके आता था, पर ये कि लूसन जो है सारे परिंदे खा लेते हैं। अब ये देख रहे हैं आप लोग, बटेर भी लगे हुए हैं, डव भी लगी हुई अंदर, और मेरी गोल्डन फिंच है वो भी खा रही है, और स्ट्रॉबेरी फिंच भी खा रही है। आज इस मुर्गे को खोला हुआ सुबह, अब जो इसको मैं बंद नहीं करता, आज एक्सपेरिमेंट करते हैं इन सबको खोल के, देखते हैं कि ये आपस में लड़ते हैं या नहीं लड़ते। आ जाओ भाई, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, लड़ लड़